मैं आपको अपने 92 फार्म हाउस की कंस्ट्रक्शन अपडेट देता हूं। मेरी बैक साइड के ऊपर आप ये कंस्ट्रक्शन देख भी सकते हैं। अल्हम्दुलिल्लाह इस जगह हमने बाकायदा अपनी कंस्ट्रक्शन का आगाज भी कर दिया है। हमारे कुछ फार्म हाउस की कंस्ट्रक्शन स्टार्ट भी हो चुकी है और अल्हम्दुलिल्लाह ये एक प्रॉपर गेटेड कम्युनिटी होगी कि जिस जगह अल्हम्दुलिल्लाह हमने मस्जिद की इनॉग्रेशन भी कर दी हुई है। और मेरे पीछे आप ये व्यू चेक करें, यकीन करें कि ऐसा व्यू और इस रेट में व्यू आपको कहीं नहीं मिलेगा। ये ज़मीन हमने बड़ी रिसर्च के बाद हमें ये अल्लाह ने ये ज़मीन का थोड़ा सा टुकड़ा दिया। जैसे इससे पहले भी हमने श्रीनगर हाईवे के ऊपर एक घरों का प्रोजेक्ट शुरू किया, वो भी एक लिमिटेड घर थे और अल्लाह के फजल और कलम से हम वो घर डिलीवर भी कर चुके हैं। हम एक महसूस प्रोडक्ट लेकर आते हैं, अच्छी प्रोडक्ट लेके आते हैं, प्रॉपर जांच पड़ताल करके लेके आते हैं कि जो हमारे भाई हमारी फेस वैल्यू के ऊपर इन्वेस्टमेंट करते हैं उन्हें फायदा हो सके। जो लोग हमें जानते हैं, हमें देखते हैं, आप लोगों को पता है कि इससे पहले भी हम श्रीनगर हाईवे के ऊपर एक अच्छी कम्युनिटी, एक अच्छी लिविंग आपको दे चुके हैं। और उन्हीं लोगों के इसरार के ऊपर हम ये फार्म हाउस कम्युनिटी ऐसी लेकर आए हैं कि जो लोगों के घर हैं बहरिया टाउन में, बहरिया एनक्लेव में या पार्कू सिटी में, वो लोग अगर अपने गाँव की लिविंग इंजॉय करना चाहते हैं तो आप लोगों के लिए ऐसे फार्म हाउस हैं कि जिसमें आपको अपने गाँव की याद आएगी। इसमें आपको देसी अंडे भी मिलेंगे, हार्लेस दूध भी मिलेगा, आपको स्विमिंग पूल भी मिलेगा, लाइट का कोई इशू नहीं होगा। स्मार्ट फीचर हम लेकर आ रहे हैं कि जिसमें मेरे जैसा कोई सुस्त बंदा हो, जिसे उठने में दिक्कत हो, वो अपने बेडरूम के ऊपर बैठ के सारी चीजें मॉनिटर कर सकता है। इवन कि आपने पौधों का पानी भी देना है तो आप वो अपनी मोबाइल ऐप के जरिए पानी भी दे सकते हैं। अल्हम्दुलिल्लाह हमने ये सारी चीजें मद्देनजर रखते हुए, अपनी आदतों को मद्देनजर रखते हुए ये कम्युनिटी जो है ये मुतारफ करवाई है। आप जो हमें सुनते हैं, देखते हैं, आप एक दफा इस कम्युनिटी का विजिट करें। मैं दावे से आपको कहता हूं कि जिस लोकेशन में और जैसे हम फीचर दे रहे हैं, इंशाल्लाह आपको ये कम्युनिटी पसंद आएगी और ये रेट भी पसंद आएगा। मजीद इन्फॉर्मेशन के लिए दिए गए नंबर पर हमारी टीम से रब्ता करें।